कर दोस्तों, ये 40 यूएफ मतलब 40 माइक्रोफैराड का कैपेसिटर है। इसके नीचे लिखा हुआ है ±5%। इसका मतलब ये नहीं कि 40 का कैपेसिटर 35 दिखाएगा तो भी अच्छा है या 45 दिखाएगा तो भी अच्छा है किलोमीटर से चेक करने के बाद। ऐसा नहीं होता है। 40 का 5% मतलब कितना होता है? 40 का 5% होता है 2 MFD। मतलब ये 42 दिखाएगा तो भी चलेगा या 38 दिखाएगा तो चलेगा। लेकिन 38 से अगर कम दिखा रहा है, मतलब 36 या 35 या 30 दिखा रहा है, इसका मतलब ये कैपेसिटर अपना ख़राब हो गया है। इस तरीके से आप कैपेसिटर को किलोमीटर की मदद से चेक कर सकते हो।